दरूद शरीफ पढ़ने की फजीलत। एक बार दरूद शरीफ पढ़ने से 10 गुनाह माफ होते हैं और 10 नेकियां मिलती हैं, 10 दर्जे बुलंद होते हैं और 10 रहमतें नाजिल होती हैं। 2. जो रोजाना 100 बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़े और शहादत की तमन्ना रखे तो वो शहीद मरेगा। 3. जो कोई दिन भर में 1000 बार दरूद पढ़ेगा तो वो उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक कि वो अपनी जगह जन्नत में ना देख ले। 4. दरूद पाक पढ़ने वाले की दुआ हमेशा कबूल होती है। जो शख्स दरूद शरीफ को ही अपना वजीफा बना लेता है, अल्लाह पाक उसके दुनिया और आखिरत के काम अपने जिम्मे ले लेता है। 5. जिसने दुआ के अव्वल आखिर में दरूद शरीफ पढ़ी तो उसकी दुआ रद्द नहीं की जाती है।